दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं मशीन असेंबल कैसे करते हैं। हम यहाँ पर i3 10 जनरेशन मशीन को असेंबल करने जा रहे हैं। इसका बोर्ड है आसूस का। ये प्रोसेसर है i3 10 जनरेशन का। ध्यान रखना, जब भी प्रोसेसर हम लगाएं तो उसको देख के लगाएं। प्रोसेसर लगा दिया है, अब फैन लगाएंगे हम। ये रैम है DDR4। रैम को हम प्लग करेंगे। अब हम इसको कैबिनेट में कसेंगे। कैबिनेट में कस दिए। हम उसके फ्रंट पैनल की वायरिंग करेंगे। ये हमारा रिस्टार्ट का बटन है। ये मैंने रिस्टार्ट के स्विच में लगाया। ये हमारा पावर स्विच का बटन है। ये हार्ड डिस्क LED है। ये पावर LED है। हमारे फ्रंट पैनल USB है। ये फ्रंट पैनल साउंड है। ये SMPS का पावर है। हमने लगा दिया है। और ये इसका पावर डिस्प्ले के लिए होता है। ये हार्ड डिस्क की केबल है SATA। हार्ड डिस्क में जहाँ लोकेशन होगी इस चीज़ जगह पर हार्ड डिस्क कसने की, कैबिनेट में उस हार्ड डिस्क कस देंगे।
कार्ड है, ग्राफिक कार्ड खड़ा है। जितने भी वायर हो गए हम सबको मैनेज करके एक वायर से मैनेज कर देंगे। जिससे क्या होगा कि कभी भी कोई वायर लूज नहीं होगा आपका, सेफ्टी भी रहेगी सिस्टम की। तो ये हमारा सिस्टम असेंबल होकर तैयार हो चुका है। उसका साइड पैनल लगाकर डिस्प्ले हम चेक करेंगे। ये दोस्तों हमने इसका पावर ऑन कर दिया है। ये सिस्टम में डिस्प्ले आ चुका है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।